Assalamu alaikum everyone, this is Ali Ansari. Welcome back with a new video at Let's Do It channel. तो आज का जी हमारा जो वीडियो है वो है Honda CG125 का रिव्यू। 2021 मॉडल है, मेरे एक फ्रेंड ने लिए है, तो आज हमने उसका जो है एक फ्रेंडली मतलब एक रिव्यू किया है जो कि मैं आप सबके साथ शेयर करना चाहता हूँ, स्पेशली दोज हु आर विलिंग टू बाय ए 125 फॉर अ न्यू मॉडल। तो उनके लिए ये स्पेसिफिकेशन वाला वीडियो भी हैं, खामियां हैं जो भी हैं वो सब हम इसी वीडियो में आज की डिस्कस करेंगे। तो अगर आप इन फ्यूचर आपका प्रोग्राम है CG125 लेने का तो ये वीडियो लाजमी देखें। इसमें आपको उसकी प्राइस ब्रैकेट, उसकी स्पेसिफिकेशन जो भी हैं उन सब के बारे में इसी वीडियो में आखिरी तक जो है वो आपको तमाम मालूमात मिल जाएगी। सो चलिए शुरू करते हैं। वी आर स्टार्टिंग विद द मीटर। तो इसमें दो तरह के मीटर होते हैं, जिसमें एक स्पीडोमीटर और एक जो है वो RPM मीटर है। उसके अलावा एक न्यूट्रल लाइट है मीटर में और इंडिकेटर लाइट्स हैं। और उसके अलावा जो लेफ़्ट साइड की असेंबली है उसमें तमाम तर कंट्रोल्स जो हैं वो हैं। ये हेडलाइट का स्विच है, ये हाई लो बीम, और ये हो गया इंडिकेटर लेफ़्ट एंड राइट। उसके अलावा ये हॉर्न का बटन है। और जो राइट साइड की असेंबली है उसमें है ब्रेक लीवर, फ्रंट ब्रेक जो है उसका लीवर है। तो अब आते हैं टैंक की तरफ, जिसकी फ्यूल कैपेसिटी है तकरीबन 9.5 लीटर। और उसके अलावा 2 लीटर्स जो हैं वो इसमें रिज़र्व की कैपेसिटी है, मतलब कुल मिला के 11.5 लीटर्स की कैपेसिटी फ्यूल टैंक की कैपेसिटी है इसकी। उसके अलावा जो उसके बाद आते हैं हेडलाइट की तरफ। तो उसमें एक हैलोजन बल्ब दिया हुआ है, जो कि मतलब हेडलाइट तो प्रीमियम क्वालिटी की लग रही है। उसके अलावा इंडिकेटर्स जो हैं होंडा के हैं, जेन्युइन फ्लेक्सिबल हैं। और उसके बाद अगर बात करें फ्रंट सस्पेंशन की, तो इसमें टेलीस्कोपिक फोर्क 103 mm ट्रैवलिंग शॉक जो हैं वो फ्रंट पे लगे हुए हैं, काफ़ी मतलब अच्छी क्वालिटी के हैं। और फ्रंट पे जो है इसको एक ड्रम ब्रेक है। पर्सनली मुझे इसकी ड्रम ब्रेक जो है वो एज़ कम्पेयर टू 70 वगैरह के इसकी ड्रम ब्रेक जो है वो काफ़ी पावरफुल लगती है। इसकी ब्रेकिंग बहुत अच्छी है। और इसका जो फ्रंट टायर है उसकी साइज़ भी तमाम एक ज़बरदस्त है। इसमें जो टायर हैं वो 2.50 बाई 18 4 प्लाई वाला टायर है इसमें, जिसकी वजह से इसकी जो ब्रेकिंग है वो काफ़ी इम्प्रूव्ड है। अगर बात करें इस बाइक के प्राइस की, तो ये इसकी करंट प्राइस जो है वो 1,80,000 जो है ये विदाउट रजिस्ट्रेशन वो आपको पड़ जाती है, जो कि मेरे लिहाज से काफ़ी ज़्यादा है। और फ्रंट पे है क्रोम कलर का मड गार्ड, जो कि इसके शॉक के साथ क्रोम कलर जो है वो मैच कर रहा है, जिसकी वजह से इसको ये काफ़ी हद तक जो है वो सूट कर रहा है। और इसकी जो ग्राफिक्स हैं साइड कवर्स और टैंक के, ये पर्सनली मुझे जो है ये ब्लैक कलर में ख़ास करके जो है ये ग्राफिक मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। उसके अलावा हम बात करते हैं इसकी सीट की। तो इसकी सीट की जो मतलब हाइट है वो है तकरीबन
764 mm। और इसकी सीट की जो मतलब बिल्ड क्वालिटी है वो भी ज़बरदस्त है, काफ़ी नरम है। मतलब लॉन्ग टूर पे अगर आप जाएंगे तो आपको ये काफ़ी हद तक तंग नहीं करेगी। तो अब बात करते हैं इसके इंजन के मुतालिक। तो ये 4 स्ट्रोक OHV एयर कूल्ड इंजन है और ट्रांसमिशन इसकी 4 स्पीड कांस्टेंट मैश इंजन है। उसके अलावा ये किक स्टार्ट है। बोर जो है इसका 56.5 है और इसका स्ट्रोक जो है वो 49.5 mm है। इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग तो ये जो है वो 11 हॉर्स पावर जो है पावर प्रोड्यूस करता है, जो कि इस बाइक को सबसे मतलब फेमस बनाता है। ये पावर के लिहाज से ये पाकिस्तान में जो यंगस्टर्स हैं वो इसको बहुत ज़्यादा इसकी पिक की वजह से जो है इसको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। बात करते हैं इसकी ग्राउंड क्लियरेंस की। 132 mm ग्राउंड क्लियरेंस है इसकी, जो कि एक बहुत ही बेहतरीन बात है। इसकी वजह से इसको जो है वो रूरल साइड पे या ऑफ रोडिंग के लिए जो है वो सबसे ज़्यादा कंसिडर किया जाता है कि क्योंकि इसकी ग्राउंड क्लियरेंस इस बाइक की जो है वो एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की है। लुकवाइज भी इस इंजन का जो पार्ट है वो इस बाइक को बहुत ज़्यादा अग्रेसिव बनाता है, जिसकी वजह से जो यंगस्टर्स हैं वो इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं और वो कंसिडर करते हैं इस बाइक को इस लिहाज से। बात करें अगर बाइक के फ्यूल एवरेज की तो ये 35 किलोमीटर्स इंटरसिटी और मे बी ये लॉन्ग पे 40 किलोमीटर्स पर लीटर जो है वो एवरेज देते हैं। पर इसमें जो कार्बोरेटर है वो थोड़ी पुरानी टेक्नोलॉजी का है। इसमें कम से कम जो है बटरफ्लाई कार्बोरेटर देना चाहिए था, जो कि मतलब यामाहा 125G में आता है। तो मे बी इसकी जो फ्यूल एवरेज है वो और भी ज़्यादा जो है वो रिलायबल हो सकती थी। दिस इज़ अ रेयर ब्रेक पेडल, जो कि रेयर पे भी इसको ड्रम ब्रेक है। तो बात करते हैं अब बाइक के एग्जॉस्ट के मुतालिक। तो जैसे कि हम सबको पता है कि ये बाइक जो है वो यंगस्टर को सबसे ज़्यादा इसी चीज़ की वजह से पसंद आती है कि इसका जो साउंड है वो एक ज़बरदस्त किस्म का, मतलब एक क्रिस्टल क्लियर साउंड होता है इसका 125 का, जिसकी वजह से यंगस्टर्स जो हैं वो इसको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो किसी ने क्या खूब कहा है कि 125 जो है होंडा CG 125 एक बाइक नहीं एक दहशत का नाम है। तो शायद ये दहशत इसी साउंड की वजह से है, इसके एग्जॉस्ट की वजह से। उसके बाद हम बात करते हैं इसके स्विंग आर्म जो है वो बैक पे इसकी जो सस्पेंशन है वो स्विंग आर्म सस्पेंशन है। तो रेयर टायर में जो है इसके इंस्टॉल्ड हैं ड्रम ब्रेक्स, जो कि काफ़ी हद तक अच्छी हैं। पर अगर हम देखें 125 सीसी की बाइक है, तो इस कैटेगरी की बाइक्स जो होती हैं या 150 125 ये सब जो है वो 100 के करीब स्पीड जो है वो चलाने के लिए होती हैं। तो इतनी ज़्यादा स्पीड वाली जो बाइक्स हैं उनको रोकने के लिए जो ब्रेकिंग पावर चाहिए वो भी अच्छी खासी चाहिए। तो इसके लिए ड्रम ब्रेक जो है वो ज़्यादा एफिशिएंट नहीं है। तो इसके लिए कम से कम जो है वो सिंगल पिस्टन वाली जो है वो डिस्क ब्रेक होना लाजमी था। जिस तरह से होंडा जो है वो अपनी रेट्स इंक्रीज़ कर रहा है तो उनको क्वालिटी पर भी तवज्जो देनी चाहिए। उसके बाद बात करते हैं इसके रेयर टायर की। तो काफ़ी मोटा टायर है, काफ़ी अच्छी ग्रिप है इसमें 3.00/17 का इसका 6 प्लाई वाला बैक टायर है। उसके अलावा इसका स्विंग आर्म जो है वो भी काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का है। और अगर बात करें इसकी जो है वो चेन कवर की, तो ये पर्सनली ये चेन कवर मुझे बहुत बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि इसमें जो चेन है वो सारी की सारी कवर हो जाती है। तो इस चेन का जो है वो ख़राब होना, मतलब ख़राब होने की रेशो तमाम जो है वो कम हो जाती है।
और उसके बाद हम बात करेंगे इसके रेयर सस्पेंशन की। तो इसको स्विंग आर्म सस्पेंशन कहते हैं, जिसकी इस बाइक में स्विंग आर्म सस्पेंशन की जो ट्रेवल है वो है 68 जो है 68 ट्रेवल है इसकी, जो कि काफ़ी हद तक एक बेहतरीन मतलब कंफर्ट देती है। तो जैसे कि आपको मैं अभी इसका एक डेमो देता हूँ कि ये जो है बैक सस्पेंशन के हिसाब से ये बाइक जो है वो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है। और अगर बात करें बाइक के बैक की, तो बैक पे ब्रेक लाइट दी गई हुई है रेड कलर की, जिसमें हेलोजन बल्ब जो है वो इंस्टॉल्ड है। उसके अलावा 2 इंडिकेटर्स हैं। काफ़ी अच्छा लुक है बैक पे भी बाइक का। और बात करें अगर बाइक की मजबूती की, उसके वेल्डिंग पोर्शंस की, तो आप इस वीडियो में मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं कि जो वेल्डिंग हुई हुई है इस बाइक में, इसके बॉडी में, चेसी में, तो वो काफ़ी हद तक एक ज़बरदस्त किस्म की वेल्डिंग की हुई है, मजबूत है काफ़ी। और जिस इसकी वजह से इसकी जो चेसी है वो बहुत ज़्यादा मजबूत है बाइक की। तो आप इस वीडियो में मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं कि इसकी जो वेल्डिंग पोर्शंस हैं वो काफ़ी हद तक एक क्वालिटी वाइज जो है वो बहुत बेहतर है। इस बाइक का जो ड्राइव वेट है वो है 100 kg। अब ड्राइव वेट में क्या होता है कि किसी भी तरह का कोई लुब्रिकेंट जो है वो गाड़ी में नहीं होता, फ्यूल नहीं होता, और जो बैटरी है उसको भी निकाल के सिर्फ गाड़ी का जो ड्राइव वेट होता है उसको हम काउंट करते हैं। तो ये इस गाड़ी का जो ड्राइव वेट है वो तकरीबन 100 kg है। और इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि इसकी सिटिंग पोजीशन जो है वो सोलो राइडर के लिए सिटिंग पोजीशन जो है वो इस तरह की है कुछ। और इसकी जो फ्रंट सस्पेंशन है वो एक ज़बरदस्त किस्म की है। मतलब अगर आप ऑफ रोडिंग भी करते हैं तो उसके लिए भी ये रिलायबल है, और ऑन रोडिंग के लिए भी। Thank you so much for watching. Stay happy, stay connected, keep watching. Thank you so much. Allah Hafiz to all of you.